जन सरोकार मंच से जुड़े हुए सभी विद्वानों का मैं करवद्ध स्वागत करता हूँ और आभारवेक्त करता हूँ जन सरोकार मंच का जिनों ने मुझे यह मोका दिया है मैं आप सभी को प्रणाम करता हूँ मैं जैसिंग आसावद अपनी बात आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा मेरी अब तक कुल साथ किताबें आई है पहली पुस्तक राजस्तानी की दोहों की जिसमें साथ सो पचास दोहें हैं अब पाती काई लिखाँ दूसरी पुस्तक मेरी आई हिंदी गीतों की मस्द मयूरा नाचे है और उससे ही मैं आज आपके सामने अपने गीत रखनूँगा तीसरी पुस्तक हिंदी सहित्य अकादमी के सहयोग से छपी हिंदी दोहों की नदी सरोवर जील चोथी पुस्तक बालगीत संग्रे गोरया ने घर बनाया एक और दादी अम्मा नहीं कहो कुछ और उसके बाद चिंकु टिंकु दो बंदर बालगीतों की आई और इसी दोरान होई सुआगन रेत जिसमें लगबख सात सो से उपर दोहे हैं राज़स्तानी दोहों की आपकी सबकी कृपा मा सरस्वती की कृपा से आई मा सरस्वती को प्रणाम करते वहें मैं मेरी तुस्तक मस्त मैयूरा नाचे जो बोधी प्रकासित हुई है उसका प्रत्थम गीत आपकी नजर कर रहा हूँ आओ मिलकर गाएं फिर से भूले बिसरे गीतों को आओ मिलकर गाएं फिर से भूले बिसरे गीतों को आओ आज मनाएं फिर से रूटे रूटे मीतों को बंजर बंजर हर बंजर बंजर हर कोने को सब मिलकर हरिया ली दें अंधियारों से जूज रहों को भोर की मीती ला ली दें बंजर बंजर हर कोने को मिलकर सब हरिया ली दें अंधियारों से जूज रहों को भोर कि मीथी ला ली दें तनमन भीगे रिम जिम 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 सावन की बोचारों से आने वाले हर मेमा को संध्या एकमत वाली दें तनमन भीगे रिम जिम जिम सावन की बोचारों से तनमन भीगे रिम जिम जिम सावन की बोचारों से आने वाले हर मेहमा को संध्या एक मतवाली दें गंगा जलसें पूरित कर दें हर घट भर मन रीतों को आओ आज मनाएं फिर से रूठे रूठे मीतों को आओ मिलकर गाएं फिर से भूले बिशरे गीतों को जो बोते आएे हैं जमकर फसलें फेड़ बबूलों की उनकी आदत और परकर्ती हो जाती है सूलों की जो बोते आये हैं जम कर फसलें पैड़ बबूलों की उनकी आदत और प्रकरती हो जाती है सूलों की फूलों की बातें भी उनको चुपती चुपती लगती है ऐसे ही बातें करते हैं भूलों और उसूलों की ऐसे ही बातें करते हैं भूलों और उसो उसूलों की दिकारें मिलकर के जूटी गाल बजाती जीतों को आओ मिलकर गायें फिर से रूठे रूठे मीत गीतों को जो हरी आली हमको दिखती वो हरी आली जूठी है काटों और बबूलों से तो ये धरती भी रूठी है जो हरी आली हम को दिखती वो हरी आली जूटी है काटों और बबूलों से तो ये धरती भी रूटी है स्वारत में डूबे आकंटी स्वारत में डूबे आकंटी लोगों से मिल कर देखो इन जरी ले काटों से तो केर बेर करी ले अच्छी है इंजरी ले काटों से तो बेर करी ले अच्छी है जो अपना ही गाउं जला दे रखना दूर पलीतों को आओ मिलकर गाएं फिर से भूले वुसे गीतों को आओ आज मनाएं फिर से रूठे रूठे मीतों को और दीपावली काते हो हार नजदीख है चार पंक्तियां देखिए कि जिन जिस्तों में तूटन आई उनको फिर नजदी की दें और पडोसी के बच्चों को घर से पहले इदी दें जिन जिस्तों में तूटन आई उनको फिर नजदी की दें और पडोसी के बच्चों को घर से पहले इदी दें दीवाली की जगमक जगमक पीरू के घर पर भी हो पकवानों की भर कर थाली फिर से सीधी सीधी दें आज रिदे का भाग बना ले गंगा जमनी पीतों को आओ आज मनाएं फिर से रूठे रूठे मीतों को आओ आज मनाएं फिर से रूठे रूठे मीतों को ये पहला गीत मैंने आपकी नजर किया एक गीत मैं आपको पैस कर रहा हूँ गीत नारी और पुरस के संबंदों को लेकर लिखा है पती और पत्नी के संबंदों को लेकर लिखा है और वो गीत मैं आपको प्रसुत कर रहा हूँ जिसमें कुछ प्रकृति का चितरन भी और उसकी साम में तब ही आपको देखनों को नजर मिलेगी उसमें आएगी गीत नजर कर रहा हूँ पास बैठो जरा मन की बातें करें दूध सी चांद नी में नहाई धरा दूध सी चांद नी में नहाई धरा प्यार की महकती कुछ सुगंधें भरें आव चत पर चलें आव पास बैठो जरा मन की बातें करें दूध सी चांद नी में नहाई धरा प्यार की महकती कुछ सुगंधें भरें देखिए के साथ रशे है कि देख कितनी बता रहा हूं मैं उनको जो साथ है मेरी देख कितनी कुमुदनी खिली है वहां चांद के वल मेरा कह रही पूस्पिकाप समरपण का सुखरस जिसने पिया वो ही बनती गई कृष्ण की राधिकाप दीप ने धार ली रिदे में वर्तिकाप स्वेम जलती रही नाम है दीप का स्वेम जलती रही नाम है दीप का बंद कमरों कतम मिल मिता देंगे हम इन अमुल्ले क्षणों को प्रकाशित करें पास बैठो मेरे मन की बातें करें दूद सी चांदनी में नहाई धराफ प्यार की महकती कुछ सुगंदें भरें प्यार की कुछ पोस की भोर की गुन गुनी धूप है सुसोम्म सुसांतम धरारूप है पोस की भोर की गुन गुनी धूप है सुसोम्म सुसांतम धरारूप है ओस की बूंद ओस की बूंद कहती है मोती चुनों पक्सियों की चहक तो धुन अनूप है खिल गये हैं सुमन बहुत बारिक सी बाते आपकी नजर खिल गये हैं सुमन खिल गये हैं सुमन खिल गये हैं सुमन लेके अंगडाययां पाके किर्णों का तन छोड़ अलसाययां खिल गए हैं सुमन लेके अंगडाईयां पाके किर्णों का तन छोड़ अलसाईयां इस प्रकर्ती के संग लेनवेली उमंग बन भ्रमर युग्म मधुरिम गुंजन करें पास बेटो जरा मन की बातें करें दूद सी चांद नीमे नहाई धरा प्यार की महकती कुछ सुगंदें भरें समर पढ़ाँ देखिया किस तरह से कि पुस्प की गंद ही पुस्प की गंद ही नाम है फूल का शिल्प जल्मिल बना नाम है धूल का पुस्प की गंद ही नाम है फूल का शिल्प जल्मिल बना नाम है धूल का एक दूजे में होकर समाहित जीएं हर हला हल को अम्रित बना कर पिएं हर हला हल को अम्रित बना कर पिएं भूल कर सब गिले आरिदे से मिलें प्यार का जूलना उंची पैंगें भरें आओ चत पर चलें मन की बातें करें दूद सी चांदनी में नहाई धरा प्यार की महकती कुछ सुगंधें परें मैंने दूसरा गीत आपकी सेवारवन निवेदिन की किया इस दोरान मेरे अग्रज आदरने रवी जी पुरहित मंच पर पदार चुके आदरनिया कहानिकार और बहुत अच्छे कहानिकार बिमला जीन आगला भी मंच पर हैं मैं उनका बहुत बहुत आभार विक्त करता हूं और अगले गीत की तरफ बढ़ता हूं च्योंकि मैं आज गीत ही पदना चाहता हूं और एक गीत पत्ने के रहा हाला कि वो भी रिष्टों का गीत था ये भी गीत पत्ने के रहा हर मुस्किल आसान हो गई जब से तेरा साथ मिला सब कुछ उपवन सा लगता है मदमाता और किला किला सहज सुहानी सहज सुहानी लगती हो तुम सावन की पुरवाई सी बासंती मदमस्त मस्त हो फागुन की फगुनाई सी मधुर कंट का मधुर गीत हो सारे सरगम संगारित जैसे अधर क्रिष्ण के पाकर मुरली स्वर हो प्रवाहित मेरे घर व्रिंदावन मुझे को मेरे घर व्रिंदावन मुझे को तुझसे रोज मिला मेरे घर विंदावन मुझे को तुझ से रोज मिला सब कुछ उपवन सा लगता है मद माता और किला किला मैंने जब जब सुन्दर तम सपनों से आँख मिलाई मैंने जब जब सुन्दर तम सपनों से आँख मिलाई तुमने उसमें काड कसी दे मुझे को दी उंचाई मैंने जितने पोधे रोपे हैं घर के आंगन में प्यार तुम्हारा पाकर सुर्दित बगियाजों सावन में सब्त पदी के साथ वचन का मुझे को अर्थ मिला सब्त पदी के सब्त पदी के साथ वचन का मुझे को अर्थ मिला सब कुछ किला किला सब कुछ किला किला एक वेवधान आ गया यहां लाइट चली गई मेरे अनुज सूर्द जी गुजर से को वा है कि आपका मॉबाइल मुझे दें और रोस नहीं कर लें मेरे घर दीपक की बाती बन कर तुम ही जलती मेरे घर दीपक की बाती बन कर तु ही जलती मैं जिस पत पर कदम बढ़ाऊं तुम आगे मिलती हो मैं जिस पत पर कदम बढ़ाऊं तुम आगे मिलती हो सक्ति स्वरूप आक्षण खण तुम मुझ में उर्जा भरती हो सामर्थे की स्वर्ण रस्मिशें मुझ को प्रभात मिला सब कुछ उपवन सा लगता है मद माता और खुला खुला खिला खिला मैं खलना एक सा लगता हूँ जब बच्चों को घर पर हर पिता को यही होता है कि अगर कोई उधाम भी कर रहा है बच्चा तो पिता के आते ही बिल्कुर चुप हो जाता है पैसा लगता है जिसे कोई कहीं पक्षियों के जुंड में बाज आ जाए मैं खलना एक सा लगता हूँ जब बच्चों को घर पर तुम बेठा कर तार तम्मेता कमल खिलाती सर्वर धरती सी तुम क्षमाधारणी तुम भरती सी तुम क्षमाधारणी मीरां की भक्ती हो मुझको देती मान सदा तुम हारिया जीती हो मुझको देती मान सदा तुम हारिया जीती हो प्रथम पाठ साला संतती की नालंदा और तक्स सिला सब कुछ उपवन सा लगता है सब कुछ उपवन सा लगता है मद माता और खिला खिला जब से तेरा साथ मिला सब कुछ उपवन सा लगता है मद माता और खिला खिला ये गीत जब तक पुर्शुत किया तब तक कहीं विद्वान इस मंद पर पदाब चुके है डाप्टर चेतना उपद्याई जी अजमेर से मैं उनका रिदे से आबार करता हूँ आदरने पवन पारिया साब का जो हर क्षेत्र में हर विदा में लिखने में वाहिर है जिसका कोई जवाब नहीं है उनकी हर कविता कहीं कोई कोई ऐसी बात छोड़ के जाती है जो रिदे पर हमिसान आशी के लिए अंकित हो जाती है मैं आदरने आज संद्या सिंग्जी आई है मैं उनका भी रिदे से आबार करता हूँ और इस गीत का सीर्षक गीत में आपकी नजर करने जा रहा हूँ अब पातियों का जमाना तो खतम हो गया पर पता नहीं कैसे ये गीत आया लेकिन जब आया उससे पहले तक पातियां लिखी जाती थी बड़ी अवेर के रखी जाती थी और जो कीमत उनकी है अज मोबाईली के इस यूग में उनके संदेशों की और बात की नहीं है मनमस्त मयूरा नाचे पाती प्रियतम की बाचे मनमस्त मयूरा नाचे आदर निये विजे सिंगी नाटा साथ पढ़ा रहा है मैं सिदे से आभार वेक्ष करता हूँ अकसर अकसर प्रेम भरा है शब्द शब्द मैं सागर इतनी खुस हूँ जितना कोई हीरे मोती पाकर क्या क्या लिख देते हो साजन छोटी सी पाती मैं गुठ देते हो गीत प्रीत के उनको ही गाती मैं जिस दिन तेरी पाती आती मेहन्दी गहरी दाचे मन मस्त मयूरा नाचे पाती प्रीतम की बाचे अक्सर अक्सर प्रेम भरा है शब्द शब्द मैं सागर इतनी खुस हूँ जितना कोई हीरे मोती पाकर क्या क्या लिख देते हो साजन छोटी सी पाती मैं गुठ देते हो गीत पीत के मुनको ही गाती मैं जिस दिन तेरी पाती आती मेहंदी गरी राचे मन मस्त मयूरा नाचे दूसा चन देखिए कि पत्र नहीं यह जील कमल की मन हरशित करती है रवी किरण की कितनी चाहत यह इंगित करती है मुझको पाती में दिखता है सुक सपना साकार मदुरिम मदुरिम सा लगता है पाती पड़ संसार मुझको पाती में दिखता है सुक सपना साकार मदुरिम मदुरिम सा लगता है पाती पड़ संसार ठुमरी में ठुमरी में ठुमरी में जाले की रंगत संगीत वाले सब जानते हैं मनमस्त मयूरा नाचे पाती प्यतम की बाचे मनमस्त मयूरा मन का पंची सुकद भोर पा कितना उंचा उड़ता है मन का पंची सुकद भोर पा कितना उंचा उड़ता है निर्मल निर्मल सुब्र गगन का थाह कहां मिलता है जितनी बार पढ़ू पाती को भाव गहरते जाते और रिदे में जैसे फागुन मा दकता भरता है मैं मदमस्त हुई हूँ जैसे हिरनी फरे कुलाचे मनमस्त मयूरा में मदमस्त हुई हूँ जैसे हिरनी फरे कुलाचे मनमस्त मयूरा नाचे पाती प्रियतम की बाचे अन्तिम चरम देखिए जवार उठे कैसा लगता है पत्रा ने पे ज्वार उठे जैसे सागर में या परवत से निर्जर आलोडित होता है मन में मानों एक समंदर मेग गर्जना के संग बारिस इस सूखी धरती पर हरित हुए हैं पीत के अंकुर नोचावर पाती पर हरित हुए हैं पीत के अंकुर नोचावर पाती पर राधा बन व्रिंदावन मांगू राधा बन व्रिंदावन मांगू मन मीरासा नाचे मन मस्त मयूरा नाचे पाती प्रिंदावन मांगू राधा बन व्रिंदावन मांगू मन मीरासा नाचे मन मस्त मयूरा नाचे पाती प्रियतन की बाचे आधर निये प्रमोटमार सर्मा साब मंच पर पदारे वो सुन रहे हैं मैं उनका बहुत आभारी हूँ और मुखर कविता जी का भी बहुत आभार प्रकड़ करता हूँ शायद मुझे कुछ याद हो और याद आ रहा है कि जो डॉक्टर परिक्सित साथ दें जो अकारिक्सम करवाया था जैपूर उसमें मैं उनकी उपस्तिती में दे चुका और आप भी शायद वह बिराज रही थी मैं उनका रिदे से आभार वेक्त करता हूँ आप सबको रशनाय केसी लग रही है आपकी कमेंट्स आपको मुझे बता रहे हैं मैं धन्य हो गया आपके टिपणिया पाकर एक पत्र से सम्मद्धिती एक गी तोर देखिए जब भी मुझे को कत लिखता है बातें खुद से खुद करता है लिखता है फिर फिर पढ़ता है लिखता है फिर पढ़ता है पढ़कर अलंकार जड़ता है, भावों को नहीं सब्द मिले है, मन ही मन ऐसा कहता है लिखे हुए को पुनह फाड कर मान अधूरा फिर लिखता है, जब भी मुझको खत लिखता है लिखे हुए को पुनह फाड कर मान अधूरा फिर लिखता है, जब भी मुझको खत लिखता है क्या लिखता है? लिखता है सांसों की सरगम, गाती गीत मिलन के हर दम भूक प्यासगा यब है तन से आँखों में तेरी छवी प्रियतम केवल में ही हूँ चिंतन में सो सो बार दुआ करता है सो सो बार दुआ कर जब भी मुझको खत लिखता है लिखता उजली भोर तुमी हो और यह पंक्तियां शायद आपको पसंद आजाए लिखता उजली भोर तुमी हो और तुमी हो छोर तुमी हो नब में उँचाई पाने को इस कनके की दोर तुमी हो खुद को गीतो काश हजादा मुझको सुर और लए लिखता है जब भी मुझको खत लिखता है बातें खुद से खुद करता है गीत का अंतिम चरन आपकी निवेदन कर रहो लिखता है इस भूमंडल पर कोई नहीं है तुझसे बढ़कर मेरे दुख सुख में परिवर्तित हो जाते हैं तुझसे मिलकर हो जाते हैं तुझसे मिलकर खुद को चा तक मोर बताता मुझको सावन घन लिखता है मुझको सावन घन लिखता है जब भी मुझसे जब भी मुझको खत लिखता है बातें खुद से खुद करता है मेरे अग्रस और मैं तो यह को हूँ कि मेरे लिए तो पूजनी हैं उन्होंने मेरी एक पुस्तक होई स्वागन रेट की भूमी का लिखकर मुझे उपक्रत कर दिया आदर निये लक्समन रामादमूद लड़ी वाला साथ जो जब पूर्श हैं दोहा कार गीत कार हैं श्रम्रद लेखनी के धनी हैं मैं उनको उनके चरणों में प्रिणाम करता हूँ और स्वागत करता हूँ असो कुमार जी साथ भी मंचपर हैं मैं उनका स्वागत करता हूँ एक समय शायद दस मिनिट बाकी हैं लक्समन रामादमूद जी लड़ी वाला साथ यहां बिराज रहे हैं तो मैं कोशित करूँगा कि छोटी सी एक लोरी और लोरी के बाद एक छोटी सी बंदना बिना किसी लागलेपट के सुद्ध बंदना मैं आपकी सेवा में नजर करूँ एक गीत पिता की ओर से लोरी बिटिया के नाम तीन अंत्रों की लोरी पहली अंत्रे में की बेटी खिलाने जैसी बेटी दूसरे अंत्रे की बेटी खुद खेलने जैसी बेटी और तीसरे अंत्री की बेटी पिता के अशिरवात के साथ दिदा होती भी बेटी तीन अंत्रों की छोटी से लोरी पिता की तरफ से मैं आपकी नजर करूँ तेरे खातिर भूल गई थी अंकी यां भी नी दिया बीती या ओ बीती या भोली फाली बीती यां तेरे खातिर भूल गई थी यांकी यां भी नी दिया बीती या ओ बीती या भोली भाली बीती यां खिलाने जैसे बेटी देखिए धूप चाओं की धर्म देहरी तुझ पर क्या क्या वारूं तुझको पाकर धन्ने हुआ अब क्या जी तूं क्या हरूं तेरे लिए मेरे कंदे मुत आकाश है खुशियों का ख़जाना तुझ से मेरे आस पास है तुझ से मेरे कंदे मुत आकास है खुशियों का ख़जाना मुझ से तुझ से मेरे आस पास है तु हस दे तो खिल खिल बोले मानो सारी बगिया बीटिया ओ बीटिया भोली फाली बीटिया तु मेरी सांसों की सरगम तुझ मेरा मरमयया तुझ मेरा मरमयया बीटिया ओ बीटिया बोली फाली बीटिया खुद खेलने जैसी बेटि देखिए कि जब तब कहती गुडिया को साड़ी एक दिला देना पहन के दफतर जाएगी वो गाड़ी एक दिला देना बाबा मेरी बाबा मेरी गुडिया को गुड़ी की तलाश है भाबी की बहिना के गुड़े पर पूरा विश्वास है तेरे लिए खेल खिलोना तेरे लिए खेल खिलोना मुझसे लिपटे दुनिया बीतिया ओ बीतिया भोली भाली बीतिया तू मुसकाए भर कर छलके तू मुसकाए भर कर छलके मानो ताल तलाईया बीतिया ओ बीतिया भोली भाली बीतिया और अंतिम चरण की बेटी बिदा होती भी पिता का शिर्वात से कि दो दूने चार और चार दूने आठ इसी क्रम में बढ़ते जाएं बितिया तेरे ठाट तेरे लिए लादूंगा मैं खुसियों का मेला तेरे लिए लादूंगा मैं खुसियों का मेला फिर भी एक दिन उड़ जाएगी छोड़ के अकेला तेरे लिए लादूंगा मैं खुसियों का मेला तू मेरे आंगन की बुलबुल तू मेरे आंगन की बुलबुल सोनल सोनची रहिया बीतिया ओ बीतिया बोली भाली बीतिया बीतिया ओ बीतिया चड़ते दिन सी बीतिया तू में दाम जमया तू में दाम जमया बहुत बहुत तनाम आप सभी को और वक्त शायद हो चला है और चूंकि मुझे 45 मिनित का समय दिया था ये समय तो यूहीं बुज़र गया मैं आपकी सेवा में एक बंदना और पेस करना चाहता था पर आप समय नहीं है कभी फिर दुबरा आप से मुलाखात होगी निश्चित और पर आप सब का मेरे आशिरवाद मेरे साथ रहेगा मैं आप से इजाज़त चाहूँ या आधरनी संचालक महदे तेवेंद्र जी जो सी अगर साथ मिनिट का टाइम और फरमाते हों तो मैं वो बंदना पढ़ना चाहूँगा मुझे लिख कर बताने की करपा करें अगर इजाज़त है तो मैं शिगराती शिगर वो बंदना पढ़के आप से इजाज़त लोगा भगवान राम की बंदना में साथ स्लोक हैं मैं बिना किसी रुखाउट के वो स्लोक आपकी निवेदम का लेए और वो चंद में आपकी निवेदम का लेए राम जी की महिमा अपरम पार रिशी हुए बाल में किजप बार बार पिछली जो बिगड़ी तो अगली सवार नईया सब की राम जी करेंगे भव पार राम जी की महिमा अपरम पार जिन्दगी में धूप छाओं सब खुश तेरे हाथ है तू ही गुरू पी तू मा तू तू ही स्वखा भात है जिसने भी राम को पुकारा सत भाउज है वो ही गया सुरदाम सच यही बात है मनी मानिक को मोल नाम राम अनमोल सारो भोमिक सत्ते राम राम भी नाराथ है राम की कृपा से मिले सुक सनसार राम जी की महिमा अपरम पार राम ही सुधारते हैं सब बिगडे काज जगधन में बिकाए राम गरीब निवाज धीलनी के बेर और निसाद का मिलाप जटायू की अंत गतिया ही लका स्राप इन सब से तो आती एक ही आवाज जाती पांती भेद नहीं राम जी के राज सब की सुने जो सुने तेरी भी पुकार राम जी की महिमा अपरम पार नदिया में बार तेज खड़ा तू कगार पर राम राम धुनी बजा मन के सितार पर एक एकी नाओ तुझे पार उतारेगी पीडियां जो तारी है तो तुझे को भी तारेगी राम नाम जोती जला मन का हम आर कर सुयस मिलेगा स्वयम दोड़ा दोड़ा भाग कर राम नाम साथ है तो क्या है मजधार राम जी की महिमा अपरम पार राम है क्रिपालो दीन बंदू ओदयालो नीरबल के बल राम वीवीशन के त्रान सुग्रीव जी के प्रान बाल में की तूलसी के सुरपूर धाम मातु को सल्या के लाल हनुमत जी के भाल भाई भरत पहस्त ममत्व विशाल खर दूसन से वीर बाली रावन से धीर जोते अति बलवान हने पल में तमाम निर्गुण निराकार साकार निर्विकार जो है जगत के इस उनिराम को प्रणाम सब की सुधारे राम मेरी भी सुधार राम जी की महिमा अपुरंपार जिन की क्रिपा से लांगा जाता है समुद्र और जिन के प्रताप पुझ जल जाता है अंत का अंधेरा चीर होता है सवेरा जब बालू और बंदरों से पुल बंद जाता है तब भी रावन सा ज्यानी जन, बुद्धी का अभिमानी जन, राम की सत्ता को फिर भी ब्रह्म ही बताता है, अनुनय विनय सदेल स्वीकारते, पावडी दे प्रभुनंगे पाउं बन चांते, पर सागर सा दुष्ट नहीं समझे जो प्रेम से तो ऐसे में धनुस अग्मिबा संधानते, दुष्टों का दामन करे संतों का दुलार, राम जी की महीमा अफुरम पार, जिन की जटाएं चूती, जिन की जटाएं चूती, दीतिया के चंद्रमा को, और जिनके पाउं पूझे जाते हैं पाताल में, जग का कल्यान करे, जो भी चाहो दान करे, तीसरा नयन छूपा ब debating आप्ने भाल में, शृष्टी के हिताएं जो स्वेम विस्ति पान करे, शृष्टी के हिताएं जो स्वेम विस्ति पान करे, ऐसा नहीं कोई दूजाहू आकरी काल में, राम नाम लोब कर हनुमत का जन्मधर राम राम जबते वो भी गीत ले ताल में राम राम जबते वो भी गीत ले ताल में राम बिन सार हीन सब सनसार राम जी की महीमा अप रम पार राम जी की महीमा अप रम पार राम ही हसते नाम राम ही दया के धाम किया विवीशन को राज्ति लग प्रतम ही प्रणाम में सकुची दीनी रहुनात राम ही एसत्य नाम राम ही दया के धाम किया विवीशन को राज्ति लग प्रतम ही प्रणाम में राम ब्रम राम सक्ती देदो नात स्रद्दा बक्ती ओम नाम महीमा जो वेदोर पुराण में जक्के त्रए ताप हरो सीच मेरे हाथ धरो यथा नाम राम रमो तन मन प्राण में लोब मोह क्रोध काम लोब मोह क्रोध काम जानते स्वभाव राम साथ साथ ताड़ बींद देते एक बाण में हे राम दूर करो मन के विकार राम जी की महीमा अप रमपार रिशी हुए बाल मी की जप बार बार पिछली जो विगड़ी तो अगली संवार नया सब की राम जी करेंगे भवपार बहुत बहुत आभार आप सभी का कि आपने कारिकम देखा साथ नवश्का